साथ ही साथ आपको स्नोरिंग की बहुत, जो जिनको दिक्कत हो रही है उनके लिए। तो फिर से करेंगे एक बार, देखिए ज्ञान मुद्रा और पद्मासन और हाफ शुद्धासन, इस तरह से आप लगा लें। कंठ के साथ श्वास को छाती तक भरेंगे। तो बहुत ही सिंपल बेसिक रूल है, आपको अनेक रोगों से बचाएगा। आप इसका अभ्यास लगभग 5 से 10 मिनट तक नित्य करें। और जिन लोगों को खर्राटे बहुत ज़्यादा आते हैं उनके लिए मैं बताना चाहूँगा कि एक तो अपने वेट को कम करें, चाहे तो अपना योगासन करें,